बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हकीम शाह नज़ीर है और आप देख रहे हैं हकीम शाह नज़ीर यूट्यूब चैनल। आज की रेमेडी उन लोगों के लिए जो बेचारे बहुत ज्यादा अजियत में रहते हैं, उनको हिचकी शुरू हो जाती है और हिचकी से ये है कि सारी रात गुजर जाती है। बाद लोगों को तो एक हफ्ते तक हिचकी रहती है। तो अपने घर बैठे अपनी हिचकी को किस तरीके से ठीक कर सकते हैं, ये मेरा मुद्दा है। मैंने पहले अपने घर पे ट्राई किया, अब मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि हिचकी पे किस तरीके से काबू पाया जा सकता है। तो मैं बगैर वक्त जाए कि आपको रेमेडी की तरफ ले चलता हूँ। बहुत आसान है, घर पे मौजूद होती है चीजें। आपने लेना है 1.25 कप पानी इसे, ठीक है। इसमें डालेंगे दो अदद इलायची और 1 2 3 4 पत्ते पुदीना के, ताजा पुदीना आपने डाल के इसे 1.25 कप पानी में डाल के ऐसे जोश दे दें। एक जोश दे के उतार दें और जब ये ठंडा हो जाए तो फिर आधा कप उसी वक्त पी लें, यानी 2 घूंट 3 घूंट जो भी आधा कप में वो उसी टाइम पी लें। आप देखिएगा आपकी हिचकी उसी टाइम पर रुक जाएगी। अगर वो देर से फिर भी हिचकी आती हो तो 2 घंटे के बाद बाकी का आधा कप भी ठंडा पी लें। गर्म नहीं पीना है, ठंडा करके पीना है। आप देखिएगा पहले दिन ही फायदा होगा इंशाल्लाह। अल्लाह पाक ने बहुत शिफा रखी है पुदीना और इलायची में। तो ये थी आज की रेमेडी। आप इसे कुछ दिन कंटिन्यू भी कर सकते हैं। ये फूड पॉइजन के लिए भी बेहतर है। जिन लोगों को पेट फूल जाता है, लूज मोशंस और वॉमिटिंग हो रही होती है, ये उसके लिए भी बहुत ज्यादा बेहतर है ये। तो ये थी आज की रेमेडी। आपको कैसी लगी अपने कमेंट्स में जरूर याद कीजिएगा। और इसके अलावा आपको अगर मुझसे बात करनी हो तो सुबह 11 बजे से लेकर रात 11 बजे तक हफ्ते में 7 दिन कोई छुट्टी नहीं, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, क्लिनिक विजिट कर सकते हैं। और हकीम शाह नज़ीर यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कीजिए ताकि बर वक्त नोटिफिकेशंस मिलती रहें आपको। इंशाल्लाह मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो के साथ। करीब जब तक के लिए इजाजत चाहूंगा। अल्लाह हाफ़िज़।